नंदलाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर नंदलाल जी, आपको दिल से चाहने वाले ने आपको याद किया है। कृपया करके जल्दी से आप अपना फोन उठाइए और ढेर सारी उनसे बातें कीजिए। नंदलाल जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर नंदलाल जी, जल्दी से आप अपना फोन उठाइए, नहीं तो आपका फोन कट जाएगा।